सबसे पहले आपको पुराने मोबाइल में से उसका फीमेल सॉकेट निकाल लेना है और इसे वायरलेस बनाने के लिए मैं यहाँ पर पुराने नेकबैंड में से उसका ब्लूटूथ मॉड्यूल यूज कर रहा हूँ। कनेक्शन करने से पहले आपको चेक कर लेना है कि कौन सी पिन कहाँ पर कनेक्टेड है। उसके बाद गाइस जैसे मैंने आपको बताया है उस टाइप से आपको कनेक्शंस कर लेने हैं। तो इसके कनेक्शंस कंप्लीट हो गए हैं। अब इस सारे सेटअप को मैं इस डब्बे के अंदर फिट कर देता हूँ। तो इसकी टेस्टिंग करके देखते हैं।